हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को जैप टेबलेट के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक ऐसी गोली है जो कि किसी भी तरीके की खांसी हो, जैसे सूखी खांसी, बलगमी खांसी या खांसी से पलटी आना या पलटी में खून आता हो, ये सब तरीके की खांसी को जड़ से ख़त्म करता है। ये गोली आप 12 साल से ऊपर वाले व्यक्ति को पूरी गोली, उससे कम एज के व्यक्ति को आधी गोली दे सकते हैं। इसका कोई भी इतना खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है।